तो हे गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। मैं अजय मौर्य, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो आज ओला आई हमारी बाइक वर्कशॉप पे। इसके डिस्पैड चेंज करने हैं हमको। देख सकते हैं इसके डिस्पैड चेंज करने के लिए थोड़ा क्या क्या करना पड़ता है, आप देख सकते हैं। अभी डिस्पैड चेंज करे थे, इसके ब्रेक नहीं आ रहे थे, फ्रंट बैक। कस्टमर का थोड़ा ज़्यादा प्रॉब्लम हो गया था, बोलता है दूसरी जगह कराया तो थोड़ा मुश्किल है। अभी रेडी करके इसको देगा, फिर बाकी वीडियो आपको देखेगा।